साथ में बॉम्ब्स चलते हैं, हम ज़्यादा नहीं बोलेंगे, सिर्फ ये बोलेंगे कि हमारी फिल्म के द्वारा लोग खुशी हो। हम अभी अंदर थिएटर देख के आए हैं, मैं दुनिया भर घुमा हूँ, रिट्स गया हुआ हूँ, दुनिया के सारे थिएटर देखे। फैम आंटी उदय चोपड़ा जी ने अंदर बनाया है, उससे खूबसूरत मुझे लगता नहीं कि कोई भी थिएटर जहाँ पे हम यश जी की पिक्चर दिखा सकते। सो वी आर वेरी एक्साइटेड। Unbelievable. I know that personally that Adi's been kind of completely absent in the last week. His mind has been shut off apart from everything else except this premiere. That's the way Yashi wanted it, and I'm just hoping that the whole evening is something to remember and that it comes off exactly as what Yashi would have wanted. I think so. I mean, I've not seen anything as grand as this in my life at least, and I'm sure this is one of the most important nights of our life. If not the most. And you being really the eldest, we also correct. Haven't and seen since anything I'm the older our one, yeah. older than both of them, you know, I can say that and you should listen. We'll never make his last film. I think Yash Uncle will be remembered forever. And his work, if you see this wonderful gallery, speaks for itself. We're all here in remembrance of him to celebrate him. And I think it's a wonderful gesture on behalf of Adi and Uday and Payam Aunty. They're celebrating his premiere, and that's exactly how he would have liked it. We love Yash Ji, and Yash Ji's work will always be loved, and today we're celebrating him. क्या कहें भाई, ये यश जी की आखिरी फिल्म है और जाहिर है कि इतना सारा समय हमने उनके साथ बिताया, इतनी अच्छी अच्छी फिल्में बनाई उनके साथ, बहुत उत्सुक हैं हम अंदर जाने के लिए। जैसे ही आप लोग पीछा हमारा छोड़ेंगे तो हम अंदर। खास दिन है हम सब के लिए, यश जी की आखिरी फिल्म हम देखने जा रहे हैं और कल रिलीज़ हो रही है। अपने आप में एक इंस्टीट्यूशन रहे हैं हमारी इंडस्ट्री के लिए, कितने ही न्यू कमर्स को उन्होंने मौका दिया है, चांस दिया है, हर एज ग्रुप के लोग उनके फ़ैन रहे हैं और हम सब बड़ी बेसब्री से इस फिल्म का इंतज़ार कर रहे थे। I'm also going to go and maybe we can do this interview after I come back. They are grand people, they are grand company, so obviously everything is going to be huge. Yash Ji was always known to make their films in such a big and a huge way, so I'm expecting that only. It's not just a tribute. What we decided as a family was to celebrate this, you know, our father, to celebrate a man who's been loved by this industry, who's been in this industry for so many years, a body of work. So it's like to make people think of him with a smile on their face, because that's what he was about. He was full of life, you know, full of energy. I mean, whenever you met him, that's the image you have of him. So we want to leave people with that, you know. Of course, we've as a family mourned his passing, but now it's time to celebrate him as his last movie. So we just feel that, you know, this is an apt moment to just get everybody that he worked with, everybody who loves him, just come and say, hey, this is his last movie, and come and enjoy it. काफी excited हूँ मैं फिल्म देखने के लिए। यश अंकल बड़े excited थे इस फिल्म को लेके, and आज रात I think एक फिल्म का प्रीमियर नहीं हो रहा है, it's a celebration of Mr. Yash Chopra and his work and his persona. And मुझे हमेशा कहते थे कि मुझे इंडियन कपड़े पहनने चाहिए और मैं इंडियन कपड़ों में अच्छी लगती हूँ, तो इसलिए आज मैंने सिर्फ उनके लिए एक साड़ी पहनी। मैं बहुत खुश हूँ और सब ने कहा है कि हमने सब बस तय किया है कि आज आंसू के दिन नहीं है, गम का दिन नहीं है, ये सेलिब्रेशन का दिन है। हम सेलिब्रेट कर रहे हैं एक ऐसे इंसान की करियर का, एक ऐसे इंसान की जीवन का जो हम सब भी हुआ टच्ड अस इन एवरी विच वे। फिल्म इंडस्ट्री के ही पिता नहीं थे, वो इस देश को जो जितना प्यार उन्होंने दिया है वाया हिज सिनेमा, वो शायद कोई नहीं दे पाया। तो आज एक ऐसा मौका है, ऐसा दिन है दैट वी सेलिब्रेट द लाइफ ऑफ यश चोपड़ा। लाल है रंग प्यार का और मोहब्बत का जो आप देख रहे हैं, सफ़ेद उनका फेवरेट कलर हुआ करता था, तो इसी तरह हमारे भी दो इमोशंस हैं बिटवीन वाइट एंड रेड। शायद उस मोहब्बत का अंत है लेकिन एक तरफ नहीं भी है, बिकॉज आई थिंक ही विल लिव ऑन इन आवर मेमोरीज फॉर एवर। यश जी हैज ऑलवेज हैड अ सर्टेन स्टाइल, एक्चुअली
किसी टीवी चैनल पर, मुझे याद नहीं है कौन से चैनल पर, यश चोपड़ा का रेट्रोस्पेक्टिव चल रहा था, उनकी बैक टू बैक फिल्में चल रही थी. सो आई वाज एक्चुअली स्पेंट वन डे सिटिंग एंड वाचिंग देम, एंड ही हैज ऑलवेज बीन वेरी वेरी गुड विद हाउ ही ट्रीट्स रिलेशनशिप्स. आई एम रियली होपिंग दैट दिस फिल्म इज दैट वन काइंड ऑफ थिंग दैट वी हैव बीन मिसिंग आउट फॉर अ लॉन्ग टाइम, व्हिच इज अ वेरी वेरी डीप रोमांस. ये आखिरी फिल्म है, ये इनकी जर्नी कंप्लीट करता है एज अ फिल्म मेकर. ऑल्सो यशा स्टूडियोज विद द चिल्ड्रन टू गिव दिस टू हिम, हिज वाइफ टू गिव दिस टू हिम. सो आई एक्सपेक्टेड नथिंग लेस. बस इतना ही कहूँगा कि आज हम यहाँ फिल्म देखने आए हैं और सारी यादें मेरे सामने आ रही हैं. मैंने अपना करियर शुरू किया और मैं राजकमल स्टूडियोज़ गया था यश जी को मिलने के लिए. उन्होंने मुझे मशाल के लिए साइन किया और आखिरी बार उनसे मैं मिला था अपना अमित जी के जन्मदिन पर. और आज हम यहाँ हैं और वह हमारे साथ नहीं है, मगर फिर भी हम, कोई हिंदुस्तान में कोई ऐसा डायरेक्टर नहीं है वो 50 साल से भी ज़्यादा कामयाब रहा.